फ्रेंड्स ये 24 इंच का हाई स्पीड सीलिंग फ़ैन है। ये देखिए ये बिल्कुल फ्री है फ्रेंड्स, हाथ से घुमाने पे ये बिल्कुल फ्री है और इसके अंदर थोड़ा-सा भी आवाज़ नहीं आ रहा है। पर जैसे इसके अंदर सप्लाई दिया जाता है, इसके अंदर से आवाज़ आने लगती है और ये चलते-चलते रुक जाता है और ये हीट भी बहुत कर रहा है। तो हमने इसे ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद देखेंगे, ये देखिए, और इसका बेयरिंग जो है नीचे वाला वो एकदम ओके है। तो इसके अंदर प्रॉब्लम है फ्रेंड्स, देखिए नीचे का जो शाफ्ट है ये कटा हुआ है और इसी की वजह से हमारा आवाज़ आ रहा है चलते-चलते और फ़ैन हीट होकर के रुक जा रहा है। तो इसे निकालने के लिए एक पाइप की सहायता से हम नीचे से हीट करके इसको निकाल देंगे। उसके बाद ये हमारे पास सेम साइज़ का दूसरा शाफ्ट है जिसको ऊपर से रख के हम हीट कर देंगे। ये देखिए हमने हीट करके फिक्स कर लिया है। उसका लीड वायर निकाल लेंगे। लीड वायर निकालने के बाद फ्रेंड इसे हम फिक्स कर देंगे। उसके बाद हम चेक करेंगे। ये देखिए एकदम ओके हो गया है फ़ैन। वीडियो देख